नमस्कार मु डॉक्टर प्रज्ञाश्री प्रियदर्शिनी श्वास रोग विशेषज्ञ ब्रीथ फ्री चेस्ट क्लिनिक भुवनेश्वर कहूँ। आज आम कथा हवा काश रोग विषय। एबे शीत दिन आसीगला घरे घरे काश लगी रही से छोट 2 वर्षर छुआटी भी हो पारे कि 60 वर्षर वयस्क लोक भी हो पारती। तो यह मुख्यतः आम जहाँ देखुचु फ्लू भाइरस इन्फेक्शन व्यापुची केतबेले गोटे गोटे कोविड केस आसूची। ता छड़ा कौन जदि आस्मा रोगीटे होता है तर प्रारंभिक कंडीशन भाव आस्मार प्रारंभिक कंडीशन भाव काश देखा दूची। केतेक क्षेत्र में ऑक्युपेशनल एक्सपोजर जमी चाषी मान पाखरे धानर एक्सपोजर रे काश होइछि। तो जदि काश है तो घर भितर जन को हेले आउ सहजरे आउ 2-3 जन को से काशटी लगी रोचे व्यापी जाऊँगी। तो विशेषकर आमको केतोटी सतर्कता अवलंबन करने पड़ो जहाँफल कि काशटी आम घर लोकों भितर व्यापीब नहीं। प्रथम है कफ हाइजीन मेंटेन करवा बा काशिबा समय केतोटी एटिक्वेट आम कफ एटिक्वेट मेंटेन करवा। ता छड़ा जितेबाला आम गहली जगह को जाउछंती मास्क व्यवहार करवा। यह फल काश बा इन्फेक्शन जदि काशटी होइछि आमे ताकू आम भितर कंटामिनेशन रू प्रिवेंट करि परिबा।